आप भी बना सकते हैं इस प्रकार की छोटी सी सोल्डिंग मशीन अपने घर पे बिल्कुल फ्री में, वो भी 1 मिनट के अंदर। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। उसके लिए आपको एक छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा ले लेना है और उसके ऊपर 2 निशान लगा लेने हैं और उन दोनों निशान के ऊपर इस प्रकार से छेद कर लेना है। छेद करने के बाद में एक निशान और लगा के उसको भी कट कर लेना है और फिर लेने हैं 2 वायर। दोनों वायरों को अच्छे से छिलने के बाद में वो दोनों छेद के अंदर आपको घुसा देना है और 2 कील लेके और उन दोनों को अच्छे से ठोक देना है। ठोकने के बाद में 2 स्क्रू होल्डर लेने हैं और उन कीलों के ऊपर अच्छे से उनको कस देना है। और फिर लेने हैं आपको 2 कॉपर के वायर और 2 कॉपर के वायरों को भी अच्छे से स्क्रू होल्डर के अंदर लगा के और उन दोनों को टच करवा देना है। और फिर पीछे के जो वायर बचते हों उनको आप अच्छे से कसने के बाद में इन क्लिप के अंदर लगा देना है और फिर लगा देना है बैटरी के अंदर, और तैयार है आपकी सोल्डिंग मशीन। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास।